हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। अवाटा 2 है, गिव अवे करने वाला हूँ इसका। मंथ के एंड में रिजल्ट आएगा, किसको ये डोन मिल रहा है। सब्सक्राइब कर लो, फॉलो कर लो। तो चलिए आपको मैं पूरी अनबॉक्सिंग करके दिखाता हूँ इसकी, क्या क्या मिलेगा आपको, कैसा है, क्या क्या फीचर्स हैं इसके, क्या प्राइस है। दिस इज़ दी FPV कैटेगरी ड्रोन, इसको सिन्हू कैटेगरी बोला जाता है। 4K कैमरा, 18 मिनट का बैटरी बैकअप और रेंज अप टू 10 किलोमीटर्स। यह 18 मिनट देगी सिर्फ आपको बैटरी।